श्रीमत्यै गोदायै नमः। श्रीमते रामानुजाय नमः। श्रीमते निगमान्त महादेशिकाय नमः। श्रीमते श्रीरंगरामानुज महादेशिकाय नमः। श्रीमते श्रीवराह महादेशिकाय नमः। श्रीमते श्रीमुकुन्दगुरवे नमः। श्रीमते श्रीपद्मनाभगुरवे नमः। गुरुभ्यस्तद्गुरुभ्यश्च नमो वाकमधीमहे वृणीमहे च तत्राद्यौ दंपती जगतांपती। नीलातुंगस्तनगिरितटी सुप्तमुद्बोध्य कृष्णं पारार्थ्यं स्वं श्रुतिशतशिरस्सिद्धमध्यापयन्ती। स्पोचिष्टायां स्रजिनिगलितं याबलात्कृत्य भुङ्क्ते गोदा तस्यै नमयिदमिदं भूय एवास्तु भूयः। नमस्सभाये, शुभकृत वर्षीय तिरुप्पावैत्याख्यस्य प्रबन्धस्य संस्कृत उपन्यासे क्रियमाणे अद्यतन पद्यं भवति द्वाविंशतिः। द्वाविंशतितम पद्यं अंगण मा ज्ञालत् इति आरभ्यमानं पद्यं। पूर्वस्मिन् पद्ये ईत्र कलंगल एदिर्पोंगि मीदलिप्प इत्याख्यस्य पद्यस्य अर्थः श्रुतः अस्माभिः। तत्र अहंकार ममकारादयः सूचिताः। மாற்றார் உனக்கு வழி தொலைந்து உன் வாசற்கண் ஆற்றாது வந்து உன் அடிபணியுமா போலே சயேவ அர்த்தஹ அஸ்மின் பத்தியேபி ஸ்தூயதே கத்யதே கோதாதேவியா। பகவான் தாவத் ஷய்யாதஹ அனுத்தாய ஏவ भाषते भोः किं वा रोचते युष्मभ्यम् इति यदा सः पृच्छति तर्हि गोपकन्याः एवं वदन्ति वयं तु त्वयि विश्वासं सम्यक् निधाय त्वय्येव शरणं गताः अत्र आगताः। अस्मभ्यं त्वमेव रोचते। इति भवानेव रोचते इति भवतः अनुभवः संश्लेषः एव रोचते। तदर्थम् अस्माकं दोषाः ये सन्ति अहंकार ममकारादयः तान् विहाय जितराजाः ईदृशं कीदृशं वर्तन्ते त्वत्समीपे यादृशं वर्तन्ते त्वत्समीपे तादृशं वयमपि अत्र आगताः इति भावः। पद्यम् एवं भवति। पद्यस्य अन्ते भगवतः दर्शनमेव दृष्टिमेव याचन्ते गोपकन्याः। यतोहि भगवद्दर्शनेन अस्माकं पापानि सर्वाण्यपि नश्यन्ति। अतेव भगवन् अस्मान् विलोकय इति हि प्रार्थयन्ते। अंगन्मा ज्ञालत्तरसर् अभिमानपंगमाय वंदनिन् पल्लिक्कट्टिर्कीगे
சங்கமிருப்பார்போல் வந்து தலை பெய்தோம் கிங்கினிவாய்ச் செய்த தாமரை பூப்போலே செங்கஞ்சிறுச்சிறிதே எம்மேல் விழியாவோ திங்களும் ஆதித்யனும் எழுந்தார்போல் அங்க நிரண்டும் கொண்டெங்கள் மேல் நோக்குதியேல் எங்கள் மேல் சாபம் இழுந்தேலோ ரெம்பாவாய் அங்கன்மா ஞானத்தரசர் அபிமான பங்கமாய் வந்து நின் பள்ளிக்கட்டிற்கே சங்கமிருப்பார் போல் வந்து தலை பெய்தோம் கிங்கினி வாய்ச் செய்த தாமரை பூ போலே செங்கன் சிறுச்சிறுதே எம்மேல் விழியாவோ திங்களும் ஆதித்யனும் எழுந்தார்போல் அங்கன் இரண்டும் கொண்டெங்கள் மேல் நோக்குதியேல் எங்கள் மேல் சாபம் இழிந்தேலோ ரொம்பாவை அபிமான பங்கமாய் பங்கமாய் பங்கம் இது சம்ஸ்கிருத பதம். அங்கன் மா ஞாலத்து, மா ஞாலத்து, அங்கன் மா ஞாலத்து. ஞாலம் இது லோகஹ, மா ஞாலம் பிருஹத் லோகஹ, மகான் லோகஹ. அங்கன் விசித்திர ரூபேன சோபதே கலு அயம் லோகஹ, சுந்தரஹ லோகஹ, சுந்தரஹ பிருஹல் லோகஹ, சுந்தரஹ மகான் லோகஹ. அஸ்யஹி லோகஸ்ய வித்யந்தே பஹவ ராஜ்ஞஹ, பஹவ ராஜானஹ. அஸ்யஹி லோகஸ்ய பவந்தி பஹவ மகாராஜாஹ. தே கிம் குர்வந்தி, தே ராஜ்ய பரிபாலனம் குர்வந்தி கலு, கிந்து தேஷாம் அதிகதையா அகங்காரம் மகாராதயஹ வர்த்தந்தே, கர்வஹ அதிகதையா பாசதே தேஷு. யதா தே ஜிதாஹ பவந்தி, விஜிதாஹ பவந்தி, தரிஹி தேஷாம் மானபங்கஹ ஜாயதே, அபிமானபங்கஹ ஜாயதே, தரிஹி கர்வஸ்யாபி சமனம் பவதி, யேன ஜிதாஹ பவந்தி தஸ்மை நமஸ்குர்வந்தி. தஸ்ய பாதமூலே திஷ்டந்தி இதி பாவஹ. அபிமான பங்கமாய் வந்து நின் பள்ளிக்கட்டிற்கு ஏ, கிருஷ்ணாவதார சமயே பகவஹ நிருபாஹ கிருஷ்ணேன ஜிதாஹ, தேபி ஆத்மநாம் நைச்சியம் சம்யக் புத்வா ஞாத்வா கிருஷ்ணஸ்ய தாசபூதாஹ அபவன். ராஜ்ஞாமபி சீமா வர்த்ததே, நகலு சக்யம் தைஹி சர்வஸ்யாபி லோகஸ்ய சம்ராட் பவிதம். யஹ அத்ய ராஜா இதி வர்த்ததே, ஷ்வஹ சஹ தாம் ச பதவீம் த்யக்த்வா சாமானியதயா வர்த்தமபி அர்ஹதி. உருணாயகமாய் ஓட உலகுடனாண்டவர் கருணாய் கவர்ந்த கால சிதகிய பானையர் பெருநாடுக்கான இம்மையிலே பிச்சதாம் கொள்வர் திருநாரணந்தால் காலம்பெறச் சிந்தி தூய்மினோ இதிஹி வதந்தி ஷடகோப மகாமுனய. யதி ஸ்திர பலம் இச்சந்தி ஜனாஹ தரிஹி ஸ்ரீமன்நாராயணஸ்ய பரத்வம் சம்யக் ஞாத்வா தஸ்மை தஸ்ய தாசபாவம் ஸ்வீகிருத்ய கைங்கரியம் கர்த்தவ்யம், தஸ்யைவ நாம சங்கீர்த்தனம் கர்த்தவ்யம், தஸ்யைவ விபூதீன் அதவா விபூதயஹ லீலாதயஹ ஸ்மர்த்தவ்யாஹ இதி.
ये नृपाः त्वया जिताः ते कथं भवन्ति तव पादमूले एव आगत्य गर्वहीनाः तिष्ठन्ति तद्वत् வந்து நின் பள்ளிக்கட்டிற்கே சங்கமிருப்பார்போல் வந்து தலைப்பெய்தோம் ந ஏக ந துவௌ கிந்து ராஜானாம் சங்கஹ ஏவ தத்ர ஆயந்தி ஏ ஜிதாஹ ராஜ்யாம் ராஜ்யாம் சங்கஹ நிருபானாம் சங்கஹ ஏவ தத்ர ஆயாதி கலு தத்வத் வந்து தலைப்பெய்தோம் தத்வத் வயமபி ஆகதாஹ வயம் ந நிருபாஹ ஆகமன ஏவ அஸ்மாக்கம் சாதர்மியம் நிருபானாம் ஆவயோச்ச அஸ்மாக்கம் ச ஆகமன ஏவ சாதர்மியம் அதுவா சாமியம் கிந்து வயமபி ஜிதாஹ த்வயா तव सौशील्य सौलभ्यादि गुणैः वयं जिताः न बलेन ते तु बलेन जिताः वयं तु तव गुणैः जिताः गुणैर्दास्यत्वम् इति वदन्ति लक्ष्मणार्याः श्रीमद् रामायणे स्वस्य परिचयः यदा दीयते तदा वदन्ति तदा वदति लक्ष्मणः गुणैः दास्यत्वम् आगतः इति अस्तु इदानीं किं कर्तव्यं मया इति कृष्णः पृच्छति तर्हि गोपकन्याः एवं वदन्ति किं किणि वाय् छेद तामरि पूपोले सेङ्गन् सेङ्गन् कण् नयनं सेङ्गन् ரத்தமய நயனம் பங்கஜமிவ பகவதஹ அவயவான் தேகஸ்ய திவ்ய மங்கள விக்ரஹ விக்ரஹஸ்ய அவயவான் யதா ஸ்தோதும் ஆரபந்தே கவயஹ முனயஹ அவயவான் மகாபாகாஹ தரிஹி பிரதமம் பங்கஜமேவ ஸ்வீகுர்வந்தி தஸ்ய நயன வர்ணனே வதந்தி ஷடகோபமுனயஹ பங்கஜஸ்யாபி பங்கஜமபி நியூனதயா ஏவ வர்த்ததே தோலனே பங்கஜஹம் பங்கஜம் அதஹ பவதி பகவதஹ நயனம் து உபரி வர்த்ததே தோலனே ததாபி வயம் கிம் குர்மஹ அஸ்மாகம் து பங்கஜமேவ பிராப்தம் கட்டுரைக்கல் தாமரை நின் கண் பாதம் கையொவ்வா சுட்டுரைத்த நண்பொன் உன் திருமேனி ஒளி ஒவ்வா தொட்டுரைத்திவ்வுலகம் தொட்டுரைத்திவ்வுலகுன்னை புகழ்வெல்லாம் பெரும்பாலும் பட்டுரையாய் புற்கென்னே காட்டுமால் பரம் ஜோதி எதி லோகே வித்தியமானான் விஷயான் வயம் ஸ்வீகிருத்திய தவ வர்ணனம் குர்மச்சேத் தச்ச வர்ணனம் மந்தமேவ வர்த்ததே ததாபி கிம் குர்மஹ இதி பாவஹ கிங்கிணிவாய் சேத தாமரை பூ போலே கிங்கிணி இதி பாதே ஆபரண ஆபரணம் அத்தவா பூஷணம் பூஷா பாதே வித்தியமான பூஷா விசேஷ தத் லோகே லோகேன கிருதம் பவதி தஸ்ய அந்தஹ மணிஹி வித்யதே கிமபி லோஹ கந்துகவத் லகு கந்துகவத் வர்த்ததே தச்ச கிங்கிணி ஈஷத் பிஹிதம் ஈஷத் பிரஃபுல்லம் வர்த்ததே அந்தஹ வித்யமானஹ லோஹ விசேஷஹ கந்துகம் பஹிர்ன ஆயாதி அந்தஹ ஏவ சத்
तत् चलित्वा शब्दं करोति। नर्तकाः नर्तक्यः तच्च आभरणं पादे स्थापयित्वा नर्तनं कुर्वन्ति, तदा शोभनः शब्दः आयाति। यदा किङ्किणिः वर्तते ईषत् प्रफुल्ल ईषत् पिहित तद्वत् तव नेत्रे भवितव्ये, पूर्णतया उत्फुल्लनयनेन अस्मान् मा पश्य। अत्र स्वारस्यम् एवम् उच्यते, भगवान् खलु स्वतन्त्रः, तस्य निग्रहः वर्तते अस्मासु, तर्हि सः अस्मान् द्रष्टुं न इच्छति, यतोहि अस्माकं पापानि तावन्ति सन्ति। किन्तु नप्पिनदेवी नीलादेवी तत्रैव वर्तते, सा किं करोति? भगवान् स्पृशति, हे भगवन् इति तम् आह्वयति। तदा तस्य नयने ईषत् प्रफुल्ले जाते, तद्वत् स्थित्वा चिरुचिरिदे यम्मेल् वीयावो, मन्दैः मन्दैः, मन्दं मन्दम् अथवा मन्दं मन्दम् अस्मान् पश्य। यदि तव करुणा सागरः, तव नयने करुणासागरः विद्यते, झटिति नयनयोः उद्घाटनं भवेत्, तर्हि सागरस्य प्रभावम् अस्माभिः सोढुं प्रभावः अस्माभिः सोढुं न शक्यः। अत एव चिरिचिरिदे यम्मेल् वीयावो, तव कटाक्षः, तव दृष्टिः मन्दं मन्दम् अस्मासु पतेत् इति। तिङ्गलम् आदित्यनम् एळुन्दार्पोल्, चन्द्रः सूर्यः युगपत् यदा तयोः उदयः भवति तद्वत् भवतः नेत्रे सूर्यचन्द्रवत् इति हि भवतः एळुन्दार्पोल् अङ्गन् इरण्डं कोण्डेङ्गल्मेल् नोकुदियेल्। அங்கன் அங்கன் மா ஞாலத்து அங்கன் இரண்டும், அங்கன் அழகிய சுந்தரம் சோபனம், தவ நயனத்வயேன சுந்தர நயனத்வயேன அஸ்மான் பஷ்யதி சேத், பவான் அஸ்மான் பஷ்யதி சேத், எங்கள் மேல் சாபம் இழந்தேளோ ரம்பாவாய், அஸ்மாக்கம் ஷாபக வர்த்தது, ஷாபஸ்தாவத் அனுபவேன நஷ்யதி ந பிராயஷ்சித்தேன இதி ஹி உச்சதே, தஸ்மாத் அஸ்மான் நிவாரய, அஸ்மான் பஷ்ய தவ தர்ஷனேன அஸ்மாக்கம் ஷாபக பிரணஷ்யதி, எங்கள் மேல் சாபம் இழந்தேளோ ரம்பாவாய், शापः पापविशेषः स एव इदानीं विघ्नो भूत्वा अस्मान् त्वत्तः निवारयति, अत एव अस्मान् पश्य कृपया, तव दर्शनेन पापानि नश्यन्ति, अनन्तरम् अस्माकं कृते तव अनुग्रहः जायते। अतः भगवन् कृष्ण उत्तिष्ठ अस्मान् पश्य इति हि प्रार्थयन्ते। वयमागताः जितनृपाः इव, அஹங்கார மமக்காராதீன் தியக்த்வா வயம் ஆகதாஹ தவ பாதமூலே ஏவ பவாமஹ
अस्मान् पश्य कृपया इति भावः। अत्र स्वापदेशे अङ्गं मा ज्ञालमिति अस्माकं शरीरमेव, तत्र जीवात्मा अहं राजा इति मत्वा स्वातन्त्र्यं मत्वा सः प्रवर्तते। वस्तुतः तस्य स्वातन्त्र्यं न वर्तते, स्वातन्त्र्यं न वर्तते, तथापि सः स्वातन्त्र्यमस्ति इति मत्वा अज्ञानेन मत्वा किं करोति, स्वतन्त्रतया प्रवर्तते। अत एव तेन पापानि सम्पादितानि यानि भगवत्प्राप्तये विघ्नाः भवन्ति, ते पापानि च, पापानि तु अहङ्कारममकार शब्दैः एव सूच्यते। देहमेव आत्मा, अहं स्वतन्त्रः इति भ्रमाः याः वर्तन्ते ताभिः सः स्वस्य दास्यभावं विस्मृत्य अविज्ञाय एव पापमेव कुर्वन् अस्ति नरः। यदा तस्य ज्ञानं जायते, अहङ्कारममकारादीन् त्यजति, तदैव भगवतः अनुग्रहः अपि जायते इति ऐतिह्यविषयः। द्वौ वर्तेते, आद्यः भवति पराशरभट्टार्यान् तेषां शिष्यः नञ्जीयर् इति आचार्याः, ते एवं पृष्टवन्तः पराशरभट्टार्यं, भोः आचार्याः ब्रह्मादयः ज्ञानवन्तः कठिनतपांसि आचरन् साधनानि आचरन् भगवन्तं प्राप्नुवन्ति। एवं सति सामान्यजनाः अपि, पामराः अपि, सामान्यजनाः अपि भगवन्तम् आश्रित्य तं प्राप्नुवन्ति। कथम् एवं भवितुं शक्यम्? अज्ञानानाम् अज्ञानाः झटित्येव प्राप्नुवन्ति इति शास्त्रं वदन्ति। ब्रह्मादीनां तु समयः अधिकतया भवति भगवन्तं प्राप्तुं, सामान्यजनानां तु झटिति एव ब्रह्मप्राप्तिः भवति इति शास्त्रमस्ति। कथम् एतत्? तत्र विरोधः भासते इति यदा पृष्टाः पराशरभट्टार्याः, एवम् उक्तवन्तः, तत्र न कोऽपि विरोधः वर्तते, यतोहि ब्रह्मादीनां सन्ति बहवः बन्धाः, तेषाम् अहङ्कारः अपि अधिकतया भासते, यतोहि वैकुण्ठात् अधः ये प्रदेशाः वर्तन्ते तेषाम् आधिपत्यं ते कुर्वन्ति, अत एव तेषाम् अहङ्कारममकारादयः अधिकतया भासन्ति। तान् सर्वानपि त्यक्तुं समयः जायते खलु, समयः अधिकतया भवति खलु, किन्तु ये जनाः अधः तिष्ठन्ति, अर्थात् येषां कर्मयोगज्ञानयोगभक्तियोगादीन् कर्तुं शक्यतेव नास्ति, कार्पण्यं वर्तते, तेषां तु अहङ्कारः लघुरूपेण वर्तते, तेषां ममकारोऽपि
न तथा वर्तते यथा ब्रह्मादीनां। अतएव यानि त्यक्तव्यानि तानि लघूनि एव, ब्रह्मादीनां तु बहूनि वर्तन्ते, अतएव तारतम्यं तयोः इति तस्य समाधानं दत्तवन्तः पराशरभट्टार्याः। इदमेतत् इदम् एकम्। अन्यत् भवति कथं चन्द्रवत् सूर्यवत् नयनं भवितुम् अर्हति युगपत्। तिङ्गळम् आदित्यनम् एविन्दार्पोल् कथं तादृशं भवितुम् अर्हति इति पृष्टाः पराशरभट्टार्याः। तर्हि ते एवम् उक्तवन्तः, सूर्यवत् भासमानेन नयनेन अस्माकं पापानि नश्यन्ति, पापानि नश्यन्ति। चन्द्रवत् भासमानेन नयनेन अस्माकं कृते भगवतः अनुग्रहः जायेत। तापः यत् यः वर्तते, संसारतापः, सः नश्यति चन्द्रवत् भासमानेन नयनेन इति उक्त्वा, सिंही कापि करिणा सह युद्धं कुर्वति चेत् तथापि करिणे आक्रोशं प्रकटयन् स्वस्याः शिशोः कृते स्तनं ददाति खलु, स्तनं प्रयच्छति खलु, तद्वत् एतत् शक्यमेव इति समाधानम् उक्तवन्तः महाप्राज्ञाः पराशरभट्टार्याः। अनेन उपन्यासः समाप्यते। अनन्तरं मारिमलै मुळञ्जिल् इति 23वां पद्यस्य अर्थम् अनुभविष्यामः। श्रीमत्यै गोदायै नमः, श्रीमते रामानुजाय नमः, श्रीमते निगमान्तमहादेशिकाय नमः।